नेक्स्ट डे न्यू कंप्लेन पे आए हैं। बजाज का न्यू शक्ति गीजर, जो गीजर से किस तरह का आवाज़ आ रहा है ध्यान से सुनिए। गीजर को ऑन किया, ऑन करने के बाद बॉडी करंट चेक किए और कुछ देर हीट होने के बाद गीजर किस तरह का आवाज़ आ रहा है वो आप ध्यान से सुनिए। गीजर को ऑफ करेंगे। ऑफ करने के बाद और प्लग को निकालेंगे। निकालने के बाद इनलेट पाइप और आउटलेट पाइप दोनों को खोलकर पानी को बाहर निकालेंगे। बाहर निकालने के बाद गीजर को ऊपर से नीचे उतारेंगे। उतारने के बाद उसका ऊपर वाला कैबिनेट खोलकर इसको वायरिंग, सारा वायरिंग को निकालकर एलिमेंट को निकालेंगे और उसके बाद सर्विस करेंगे और एलिमेंट भी चेंज करेंगे, क्योंकि जब खोल कर एलिमेंट चेक किए तो कभी एलिमेंट में कंटिन्यूटी बता रहा है और कभी नहीं बता रहा। एलिमेंट को बहुत प्रयास करने के बाद जब एलिमेंट निकाले तो एलिमेंट में काफ़ी गंदगी बैठा हुआ था और गीजर को अंदर भी गंदगी देख सकते हैं कितना है। गीजर को अच्छी तरह से क्लीन करेंगे। 2, 3, 4, 5 बार पानी डाल डाल कर क्लीन करेंगे ताकि गीजर में गंदगी नहीं रहे। थोड़ा बहुत रह गया है और इसको अच्छी तरह से क्लीन कर देंगे। ये पुराना वाला एलिमेंट है। गीजर को अच्छी तरह से क्लीन किए तो गीजर का अंदर देखिए कितना फ्रेश दिख रहा है और अच्छा दिख रहा है।